नमस्कार दोस्तों, अगर आप श्री माधोपुर या रींगस के आसपास कोई अच्छा सा रेस्टोरेंट ढूंढ रहे हो तो चले आइए श्री कल्याण रेस्टोरेंट जालपाली, जहां आपको अपना मनपसंद भोजन उपलब्ध रहेगा। साथ ही यहां बच्चों के खेलने के लिए और कार चार्जिंग की भी सुविधा उपलब्ध है। एक बार सेवा का मौका जरूर देवे। धन्यवाद। नगमे सुनाना, सबको नचाना, बस यही मेरा कसूर। वादों से अपने मुकरता नहीं, मरने से मैं कभी डरता नहीं।